गूगल रिडीम कोड लेना चाहते हो तो लास्ट तक देखना। क्या आपने कभी अकेले अपने 3 टीममेट्स को बचाया है? मैंने भी नहीं बचाया, लेकिन आज फ्री फायर के 3 प्रो प्लेयर मेरा गेम प्ले देख रहे हैं ब्रो। सोच रहा हूँ पहले रिवाइव कर दूं। अगर कोई वोट मार के चला गया तो इन लोग के सामने बेइज्जती हो जाएगी यार। अपनी इज्जत अपने हाथ में है तो पहले चुपचाप रिवाइव कर दो। एक बंदा अभी भी देख रहा है, पैसे खत्म हो गए यार। ये वाला टीममेट 150% गालियाँ दे रहा होगा। इस नूबड़े बोट ने हमको रिवाइव नहीं दिया और बड़ी मुश्किल से पैसे लगा के रिवाइव किया था। पैसा बर्बाद नहीं होने दूंगा। इस सामने वाले बंदे की धुलाई करके इससे वापस ले लूंगा। और मेरा नेट इतना फास्ट है 200 से 900 कन्वर्ट होने में सिर्फ 1 सेकंड लगता है। बेटी इसकी बने या मेरी, टाइम सिर्फ 1 ही सेकंड लगेगा। उससे पहले आपको बता दूं, आप भी अनलिमिटेड गूगल के रिडीम कोड लेना चाहते हो, कमेंट बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके वो वीडियो पे जाके फुल वॉच कर लेनी है। वीडियो में जितने स्टेप है कंप्लीट करने के बाद आपको रिडीम कोड मिल जाएगा। बहुत जल्दी निपट गए।